यादें समंदर की रेत पर लिखी इबादत होती तो कितना अच्छा होता। एक लहर में ही सब कुछ मिट जाया करता और सामने फिर एक साफ पन्ना जिस पर फिर नए सिरे से एक नई कहानी लिखी जा सके। कितना अच्छा होता अगर यादों को फ़ोन के किसी वीडियो की तरह एक डिलीट का बटन दबा के मिटाया जा सकता। और सबसे अच्छा तो तब होता जब यादों को फ्लश का बटन दबाकर बहाया जा सकता। उफ, काश ये सब हो पाता। मगर यादें तो पत्थर पर लिखी उस लकीर की तरह हैं जिन्हें मिटा पाना नामुमकिन है। यादें ही हैं जो इंसान को न जीने देती हैं न मरने देती हैं, और तो और यादें तो हमारे होने के एहसास तक को ख़त्म कर देती हैं। हालांकि सभी यादों का तसव्वुर ऐसा नहीं होता। हाँ, कुछ ख़ास यादें हैं जो हमारी नींदों को, दिल को और हमें बर्बाद करती रहती हैं, मगर आहिस्ता आहिस्ता। यादों के इन्हीं जंजाल से निकलने का रास्ता ढूंढना न जाने क्यों इतना मुश्किल लगता है, और न जाने कितने लोग इस रास्ते की खोज में इन्हीं यादों की भेंट चढ़ हमेशा के लिए खो गए। शायद हम भी यादों की इसी तिलिस्म में फंसे हैं, लेकिन दुनिया के सामने खुश रहने का दिखावा करते हैं। हमारे जैसे कितने ही लोग ऐसा करते होंगे जो अपनी यादों के आगे खुद को इतना असहाय पाते होंगे कि चाहकर भी अपनी मौजूदा ज़िंदगी का लुत्फ़ नहीं ले पाते होंगे। खुश होने की चाहे कितनी ही कोशिश करें, मगर यादें सभी कोशिशों पर पानी फेर ही देती होंगी। कुछ इसी तरह की मुश्किलों से रोज़ दो चार होते रहते हैं हम, और शायद आप भी। बारिश का ये मौसम और तुम्हारी यादें दोनों ही बेवजह लगते हैं। ना तो अब बारिश में भीगने की कोई ख्वाहिश है, ना ही तुम्हें याद करने की कोई वजह, मगर फिर भी तुम्हारी यादें और बारिश ना चाहते हुए भी आ ही जाती हैं और हमें ले जाती हैं बीते वक्त में, जहाँ हमारे कुछ अधूरे ख्वाब रहते हैं और कुछ वो लम्हे जो हमने साथ बिताए थे। बारिश की बूंदें तुम्हारे बारे में पूछती हैं मुझसे, तुम्हारे बारे में बातें भी करती हैं, लेकिन मेरी खामोशी और मेरे बिना भावों का चेहरा तुम्हारी कोई शिकायत उससे नहीं करते। आखिर कैसे बताएं उसे कि तुम अब बदल गए हो, चले गए हो मेरी ज़िंदगी से इतनी दूर कि मेरी यादें भी तुम तक पहुंच नहीं पाती। बारिश भी अपनी तेज पड़ती बूंदों से मेरी खामोशी को तोड़ने की नाकाम कोशिश करती है, मगर उसकी यही कोशिशें मेरे दर्द को और भी बढ़ा देती हैं। आखिर में वो मुझसे हार मानकर शांत हो ही जाती है, और हर बारिश के बाद मेरी आंखों में सैलाब सा आ जाता है। जब प्यार होता है तो उसका कोई उसूल नहीं होता, वो तो होता है तो होता है। कुछ ऐसा ही प्यार हमें भी तुमसे हुआ था कभी। प्यार में हमने समाज के बनाए सारे उसूलों को ठुकराया और तुम्हें पाने की पुरजोर कोशिश की, लेकिन तुम दुनिया के बनाए दायरे को तोड़ना नहीं चाहते थे। शायद इसीलिए तुमने हमारे प्यार को ठुकरा दिया, या फिर तुम्हें हमारे प्यार की कोई कद्र नहीं थी। माना कि हम गलत थे जो तुमसे एक तरफा प्यार कर बैठे। नहीं जानते थे इश्क का आसान सा एक नियम है कि जब तक आग दोनों तरफ न लगे इसका परिणाम बेहद खराब ही आता है। हम ये परिणाम भी बर्दाश्त करेंगे, उफ तक न करेंगे। फिर भी कभी तुम्हें मेरे प्यार का एहसास हो, या तुम्हारे दिल के तराजू में
कभी ये दुनिया मेरे प्यार से हल्की लगने लगे तो तुम आ जाना। हम तुम्हारा इंतज़ार पलकों को बिछाए अपना दिल अपने हाथों में लिए कर रहे हैं, बस तुम आ जाना। ये दुनिया भी कितनी अजीब है ना। इसी दुनिया के डर ने हमें एक दूसरे से दूर कर दिया, और यही दुनिया हमें बात बात पर तुम्हारी याद दिलाती रहती है। हर बात में तुम्हारा जिक्र, तुम्हारी पसंद नापसंद, तुम्हारी बातें, और बातों ही बातों में हमारे अधूरे किस्सों को गुनगुनाने लगती है। इस तरह हमारे जख्मों पर नमक छिड़क कर ये दुनिया शायद आनंद का अनुभव करती है। इसी बेदर्द दुनिया को खुश करने के लिए हमने अपने ख्वाबों का गला घोट दिया, अरमानों को दफन कर दिया। इसके बावजूद भी शायद इस दुनिया का दिल नहीं भरा। अभी भी ये दुनिया तुम्हारे नाम से ताने देकर हमारे प्यार के बलिदान का मजाक बनाया करती है। आखिर जिस डर से हमने और तुमने अपनी राहें बदल दी, वही दुनिया इन बदली हुई राहों पर भी हमें और तुम्हें तानों के कंकड़ों से मार रही है। हम जानते हैं जो हाल हमारा है, उन्हीं हालातों से तुम्हें भी रोज दो चार होना पड़ता ही होगा, और दिल में एक ही सवाल रह रह कर आता होगा कि इस बेदिल दुनिया के लिए हमने अपना दिल क्यों जलाया। तुम नहीं जानते नफरत क्या है, पर यह एहसास अब हम तुम्हें करा ही देंगे, ठीक वैसे ही जैसे मोहब्बत का एहसास कराया था। अब तुम जानोगे कि जो जितना प्यार कर सकता है वो नफरत भी उतनी ही कर सकता है। तुम वही हो ना जिसने कभी प्यार के बड़े बड़े दावे किए थे, और हम भी वही हैं जिसने मोहब्बत में बड़े बड़े वादे किए थे। अभी तो हमने तुम पर एतबार करना शुरू ही किया था, और तुमने उस एतबार को तोड़ भी डाला, अपना असली रंग दिखा ही दिया। पर हम उनमें से नहीं जो तुम्हारी बेवफाई को आसानी से भुला दें। किसी के जज्बातों के साथ खेल कर चले जाने की सज़ा क्या होती है, तुम जान जाओगे। तुम अब जान जाओगे प्यार जैसे पवित्र रिश्ते को बदनाम करने का हश्र क्या हो सकता है। ऐसा नहीं है कि नफ़रत हम सिर्फ तुमसे ही करेंगे, नफ़रत तो अब हम खुद से भी करेंगे, क्योंकि हमने ही तुम पर भरोसा किया था। आखिर खुद से भी हम बहुत प्यार करते थे, और हमारा एक ही उसूल है, प्यार हद से ज़्यादा और नफ़रत उससे भी ज़्यादा। जब हम तुम मिले, ये बेरंग सी दुनिया कितनी रंगीन हो गई थी। इंद्रधनुष के सारे रंगों से सज गया था जीवन हमारा। दुनिया की हर शय इन्हीं रंगों से सराबोर हो गई थी। तुम्हारी रंग बिरंगी बातों का जादू ऐसा हम पर छाया कि हम जैसे किसी दूसरी ही दुनिया में खो से गए थे। तुम्हें याद तो होंगी अपनी वो बातें, जैसे मुझे याद है तुम्हारा कहा एक एक शब्द जो तुमने रंगों से सजा सजा कर कहा था। तुम्हारी हर एक बात कितनी सच्ची और मिठास भरी थी, जैसे बच्चों को रंगीन टॉफियाँ आकर्षित करती हैं। ठीक ऐसे ही मेरा मन भी तुम्हारी बातों को सुनते रहने का होता। शायद इसी को प्यार कहते हैं। साथ में ये भी कहते हैं जिंदगी हर रंग दिखाती है और जीवन मौसम की तरह बदलता रहता है। मगर हम नहीं चाहते थे हमारे इस रंगों भरी दुनिया में जरा भी रद्दो बदल हो। ये हमेशा ऐसे ही बनी रहे, सजी रहे प्यार के इंद्रधनुषी रंगों में। मगर वक्त बदला, वक्त के साथ तुम बदले, और हालात एक नई कहानी कहने को उतावले नजर आने लगे। आखिर हमारी ये दुनिया फिर से बेरंग होनी थी।
खो गई।